So here I'm going to discuss your term 2 syllabus, which could become in your board exams. So let's start with the first question. That is contribution of Indian artists in national freedom movement. One question which will be from your national flag chapter. Explain the details about present Indian national flag, elaborating on its design, size, tricolor, and its symbolic representation. See, dharmachakra, isme symbolic representation mein aap apna dharmachakra ko bhi describe kar sakte hain. And also throw the light of importance of Ashoka Chakra and its 24 spokes used in our flag. Details badani hai, ek toh apna size badana hai, tricolor ko tino colors ko explain karna hai, and then its symbolic representation. कि हर कलर की क्या सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है. एंड मोर ओवर यू नीड टू डिस्कस द अशोका चक्र एंड 24 स्पोक्स. ये हम क्वेश्चन पहले कर चुके हैं. एंड आपको मेन जो फ्लैग है ये आपको पता होना चाहिए, जो हमारा दैट इसका जो डेट है दैट इज 22 जुलाई 1947. एंड ये जो हमारा फ्री नेशनल फ्लैग था, पहले जो थे धर्म से रिलेटेड फ्लैग्स थे, लेकिन ये इनमें जो भी चक्र भी दिया गया उससे पहले वाले फ्लैग में क्या था, आई एम गोइंग टू शो यू दैट. सी, सबसे फर्स्ट वाला जो फ्लैग था ये है, और ये 7 अगस्त 1906 में पर्सी बगान स्क्वायर कलकत्ता में फैलाया गया था. इसमें 8 लोटस हैं, ऊपर नीचे मून है एक, और एक सन शेप में बना हुआ है, ट्राई कलर है, ऊपर ग्रीन कलर था, येलो है, एंड देन देयर इज रेड कलर. फर्स्ट फ्लैग आपको ये बताना था. अगर आपसे पूछते हैं तो वंदे मातरम इज रिटन विद ब्लू कलर एंड इट इज रिटन हिंदी लैंग्वेज. देन नेक्स्ट फ्लैग इज ड्यूरिंग द सेशन ऑफ ऑल इंडियन कांग्रेस कमेटी. ये बीजावाड़ा में 1921 आंध्र प्रदेश में था, तो ये उन्होंने भी अगेन इसको प्रिपेयर्ड, उन्होंने जब फ्रीडम फाइटर्स लिए प्रिपेयर्ड किया फ्लैग को. एंड व्हाट दे विल डू, दे विल जस्ट पुट वन चक दैट चरखा ऑफ गांधी जी, एंड इट वॉज मेड अप ऑफ टू कलर्स रेड एंड ग्रीन रिप्रेजेंटिंग द टू मेजर community, Hindus and Muslim. Gandhiji suggested to add white strip to the represent the remaining communities of India, right? And the spinning wheel to symbolize progress of nation. They have put this charkha, which is like it's kind of spinning wheel, and it is a symbol of progress of the nation. So after that, the main flag, as I have told you, that it is on 22nd July 1947, and the size is 2/3 ratio, and the Dharma Chakra of Emperor Ashoka was adopted in the place of spinning wheel as an emblem on the flag. So instead of that charkha, they used that emblem Ashoka Chakra. So the significance of color, saffron means the color of strength and courage, and white, you know that peace and truth, and green is faith and chivalry, and it is a symbol of fertility, growth, and auspiciousness of the land. Dharma Chakra, what does it stand for? The chakra has 24 spokes representing 24 hours of the day and the continuous progress of our country. So, Dharma Chakra or Ashoka Chakra depicts the wheel of law on the lion capital at Sarnath, which was made in the region of Emperor Ashoka of the Mauryan dynasty. So this would be our question from this chapter, and that is national flag of India and symbolic significance of its forms and colors. Then there could be one question, that is how did the Indian painters and sculptors contribute the national freedom movement? Describe in details with appropriate example, or write an essay on contribution of Bengal school in the promoting nationalism. So I have prepared one question for this, answer for this. The staleness of European school of painting come to decline by the end of 19th century. 19th century mein jo European school जो है वो एक डिक्लाइन में आ गया था इन द बिगनिंग ऑफ 20th सेंचुरी.
तब उस टाइम में क्या था, न्यू स्टाइल ऑफ पेंटिंग ओरिजिनेटेड बाय द एफर्ट्स ऑफ ईबी हेवल. ईबी हेवल जो था मद्रास स्कूल में प्रिंसिपल था, एंड द अभिंद्रनाथ टैगोर, इन दोनों के कंबाइंड कॉम्बिनेशन से जो है एक न्यू स्कूल की डेवलपमेंट हुई थी, जिसको हम अपना जो ये हमारा बंगाल स्कूल है. एंड मैनी नेशनल लीडर्स सच एज महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू ऑल्सो टुक हेल्प फ्रॉम ट्रेडिशनल इंडियन आर्ट टू अरोज द फीलिंग ऑफ पेट्रोइज्म. देखो इन्होंने भी काफ़ी आर्टिस्ट को ये कहा था कि आप कहीं कहीं जगह जो है ऐसी पेंटिंग बनाइए जिससे लोगों के अंदर देशभक्ति की भावना जो है वो ज़्यादा जागे. देखो दीज नेशनल लीडर्स अंदर, देखो भारत माता की अगर कोई फोटो बनाता है, कुछ ऐसा बनाता है, तो बट ऑब्वियस है कि हर इंडियन जो है कनेक्टेड है अपने देश से, तो इसीलिए उन्होंने जो है ऐसे आर्टिस्ट की हेल्प लेना स्टार्ट कर दिया. तो दीज नेशनल लीडर अंडरस्टूड द ग्रोइंग पॉपुलैरिटी एंड सिंसियरिटी ऑफ दीज आर्टिस्ट टू अ ग्रेट एक्सटेंट एंड इनकरेज देम. तो फर्स्ट पेंटिंग जो थी हमारी थी दैट इज भारत माता बाय अभिनिंद्रनाथ टैगोर. सो दिस इज द पेंटिंग ऑफ अभिनिंद्रनाथ टैगोर. इन्होंने देखो भारत माता के हाथ, चार हाथ बनाए हुए हैं, और इन्होंने इनके में एक बुक है, कपड़ा है, एक ये इन्होंने माला दी हुई, और एक में इन्होंने जो है खाने के लिए जैसे वीट और ये सब कुछ दिखाया हुआ है. सो इट मीन्स इन्होंने भारत माता का वो रूप दिखाया जो हर इंडियन के लिए एक जरूरी चीज़ थी. सो आई एम गोइंग टू शो यू द कलर्ड पिक्चर ऑफ दिस पेंटिंग. सी दिस इज द कलर्ड पिक्चर ऑफ दैट पेंटिंग. सो दिस पेंटिंग ऑफ अभिनिंद्रनाथ टैगोर इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट स्टाइल ऑफ वॉश टेक्निक. सी यू मस्ट नो वॉट इज वॉश टेक्निक, दैट आई विल लेट यू नो आफ्टर दिस. सो दिस इज द पेंटिंग ऑफ अभिनिंद्रनाथ टैगोर स्टाइल इन वॉश टेक्निक. अभिनिंद्रनाथ भारत माता, अभिनिंद्रनाथ की जो भारत माता थी, लेकिन दो काफ़ी आर्टिस्ट ने भारत माता बनाई थी, लेकिन हम जो इसमें अपनी बुक में डिस्कस करेंगे फिर हम दो को करेंगे. एंड अभिनिंद्रनाथ भारत माता वॉज समवट एन ओरिजिनेटर ऑफ रोटी कपड़ा मकान एंड थीम ऑफ लेटर इंडिया. सी आपको उन दिनों पता था कि सबको इस चीज का वैसे भी नेसेसरी है, तो उन दिनों लेटेस्ट थीम था ही पोर्ट्रेट अ यंग विमेन विद फोर आर्म्स इन मैनर ऑफ हिंदू राइटर्स एंड होल्डिंग ऑब्जेक्ट्स सिंबलिक ऑफ इंडियंस एस्पिरेशन. देखो जैसे उन्होंने भारत माता को जो है देवी देवताओं के रूप में शो किया, और उनके हाथ में जो थे चारों जो नेसेसरी चीज़ें थी वो उनको पकड़ाई गई. देन अमृता शेरगिल भारत माता, जो अमृता शेरगिल की भारत माता थी, देखिए इनको इन्होंने उस टाइम की जो पोएट्री है दे हैव शोन दैट इन दिस पिक्चर. दिस इज द कलर पिक्चर ऑफ अमृता शेरगिल भारत माता. एंड अमृता शेरगिल ऑल्सो पेंटेड मदर इंडिया. शी पेंटेड भारत माता एज अ पुअर पीजेंट वुमेन विद हर पुअर चिल्ड्रन, अ बॉय इन हर लैप एंड हर डॉटर बाय हर साइड. एक उन्होंने अपनी गोदी में देखो आप बेटा है और साइड में उनकी बेटी है. एंड द एसेंस ऑफ द थीम वॉज पॉवर्टी और रूरल इंडिया. इट शोड द मूड ऑफ सैडनेस कॉज्ड बाय पॉवर्टी ऑफ हर सिचुएशन, एंड इट वॉज अ रियलिस्टिक इमेज एंड अनफ्लैटरिंग एंड वेरी डाउन टू अर्थ. सो नेक्स्ट इज आई एम गोइंग टू डिक्टेट वन मोर भारत माता. इट्स योर चॉइस इफ यू वॉन्ट टू. दैट इज ऑफ पूर्णा घोष भारत माता. ही ऑल्सो पेंटेड वन पेंटिंग एंड ही पेंटेड भारत माता बेस्ड ऑन अ सॉन्ग भारत जननी. घोष डिपिक्ट्स अ लेडी राइजिंग फ्रॉम ब्लू वाटर एंड वेयरिंग अ ब्लू साड़ी होल्डिंग अ शेफ ऑफ रिपेंट पेडी एंड क्राउन ऑन हर हेड सिंबलाइजिंग द हिमालयाज रिप्रेजेंटिंग एन इंडियन इंडिया एज अ फ्लरिशिंग लैंड ऑफ एग्रीकल्चर. जो उनकी जो भारत माता थी समुंदर में से ब्लू कलर की साड़ी पहनकर जो है रेस कर रही है, उनके हाथ में एक शेफ ऑफ रिपेंट पेडी है, मतलब हाथ में उन्होंने अनाज जैसा कुछ पकड़ा हुआ है, एंड क्राउन ऑन हर हेड, और हिमालयाज का बैकग्राउंड उनके साथ जो है वो एक फ्लरिशिंग लैंड ऑफ एग्रीकल्चर जो है डिपिक्ट कर रही है. देन कम टू द मेन आर्टिस्ट दैट इज नंदलाल बोस. ही पेंटेड द पोर्ट्रेट्स ऑफ नेशनल लीडर्स एंड स्वराज मूवमेंट्स. अभी नंदलाल बोस बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं इस नेशनल फ्रीडम वाले उस क्वेश्चन में. ही ऑल्सो डेकोरेटेड द कांग्रेस पंडाल्स. देखिए उन दिनों में कांग्रेस का था, तो उनके पंडाल्स वगैरह को डेकोरेट करते थे एट लखनऊ, फैजापुर, हरिपुरा एंड मैनी मोर टू मार्क द 1930 ओकेजन ऑफ महात्मा गांधीज अरेस्ट फॉर प्रोटेस्टिंग द ब्रिटिश
tex on salt. Bose created a black on white lino cut print of Gandhiji. See, he has created this lino cut print. Lino cut hota hai किसी एक वुडन उस पर लेकर स्क्रैच करके जो जैसे ब्लॉक जैसा कुछ बनाया जाता है, और लिनो कट उन्होंने प्रिंट रेडी किया था. एंड गांधी जी वॉकिंग विद द स्टाफ, इट बिकम आइकॉनिक इमेज फॉर द नेशनल मूवमेंट, राइट. एंड एट हरिपुरा नंदलाल टर्न्ड द एरिया इनटू वंडरफुल एग्जांपल ऑफ एनवायरमेंटल आर्ट. गेट, पिलर, स्टॉल, शेल्टर, गार्डन, मीटिंग एरिया, टेंट्स, ऑल डेकोरेटेड विद लोकल मटेरियल. Nandlal boss used to use material which is easily available, such as bamboo, and he used hues of khadi color. And then subjects are hunter, musician, bull handlers, carpenter. Themes bhi और जो मटेरियल भी था, दैट इज़ लोकली एंड रूरल लाइफ को भी उन्होंने एक्सप्लेन किया, सच एज एनिमल रियरिंग, चाइल्ड नर्सिंग एंड कुकिंग एट्सेट्रा. थीम्स उन्होंने ऐसे लिए, मटेरियल भी उन्होंने ऐसा लिया जो इजीली अवेलेबल हो जाता था. सो दिस इज़ दीज टू क्वेश्चंस यू हैव टू कवर दैट. एंड नेशनल फ्रीडम वाला क्वेश्चन करिए आप, एक फ्लैग वाला कर लीजिए. देन आपका बंगाल स्कूल का ओरिजिन एंड डेवलपमेंट भी मैं आपको शेयर कर चुकी हूँ. एंड इसके बाद आपको जो करना है वो पेंटिंग्स हैं हमारी बंगाल स्कूल की. तो बंगाल स्कूल की जो पेंटिंग्स हैं, लेट्स स्टार्ट विद, चलो सॉइल इज नॉट देयर. सो जर्नी एंड, देखिए जर्नी एंड जो हमारी पेंटिंग है दैट इज ऑफ अवनिंद्रनाथ टैगोर. अभी आपको अगर रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में देखिए कुछ पता है तो आपको मालूम है कि वो वॉश टेक्निक को बहुत यूज़ करते थे, वॉश टेक्निक का ही यूज़ करते थे. एंड ही इज़ रविंद्रनाथ द फादर ऑफ मॉडर्न इंडियन पेंटिंग. इफ़ यू नो अबाउट द आर्टिस्ट प्लीज़ राइट टू और थ्री लाइन्स अबाउट हिम. लाइक हमने ओरिजिन एंड डेवलपमेंट में किया था, रविंद्रनाथ टैगोर ने ई बी हेवल के साथ मिलकर जो है इंडियन सोसाइटी ऑफ ओरिएंटल आर्ट की जो स्थापना की थी, एंड यू कैन राइट दैट ऑल्सो. एंड उनकी आप इंडियन ही हिज स्टाइल वॉज बेस्ड ऑन इंडियन ट्रेडिशनल पेंटिंग विच रिजल्टेड इन द डिक्लाइन ऑफ वेस्टर्न स्टाइल. सो यू कैन राइट दैट. एंड सब्जेक्ट मैटर, वॉट इज द सब्जेक्ट मैटर ऑफ दिस पेंटिंग? द पेंटिंग जर्नीज एंड शोड अ टायर्ड कैमल विच हैज़ कलैप्स्ड ड्यू टू ओवरवेट. देखो ये देखो, ऐसे दिखा हुआ है ना कि ऐसे गिरा हुआ है. And walking for a long distance, the pain and emotions of camel are expressed very artistically. So you can show that. See, you need to write such kind of. You need to write about the artist, subject matter, human life values, and description too. So human life, every painting have some human life values. The human life values we get learned from this painting are: we should not be cruel towards animals, and camel loyalty towards his master, and the master should be kind and caring towards animals. Then come to description, and the painting show a tired camel with half opened eyes suffering from pain and has collapsed under a massive weight which is carrying from a long distance. The camel has been painted in yellow brown color and carrying goods on its back tied with cords. And again, you need to describe that in your language, describe the background. The combination of these colors has been used in the background, you know. You can just write that in your language. This painting shows Tagore's specific line work, concentration on emotions and mixture of technique he originated with the glowing color combination and foggy look. So you just describe that journey's end in your language. You must know about the medium, watercolor in wash and tempera on paper. And National Gallery Modern Art, New Delhi. Now the collection has been changed. Time is 1913 and the artist is Rabindranath Tagore, journey's end. Then come to next painting, that is of Nandlal Bose. And the painting name is Shiva and Sati. And time is 1947 and medium is paper, National Gallery of Modern Art. And what is the subject matter? Subject matter is the painting Shiv and Sati by Nandlal Bose is one of the famous work of Indian mythology. अभी इसका मैं आपको सारा स्टोरी बताती हूँ. जो सती जो है वो मैरिड शिवा से, जैसे उसकी मैरिज हुई थी, लेकिन जो सती के फादर थे दक्षा, उन्होंने वो इस
के अगेंस्ट थे, क्योंकि वो शिवा को पसंद नहीं करते थे जो भी था, उनको उनको ऐसा लगता था कि ये ऑलमोस्ट क्या है वो, मतलब नॉन बिलीवर थे और क्रिमिनेशन से रिलेटेड उनका जो था, तो इसलिए शायद वो उनको पसंद नहीं करते थे। तो दक्षा और जो उसके फादर थे, सती मैरिड शिवा अगेंस्ट द विशेज ऑफ हर फादर दक्षा। तो दक्षा ने जो एक ह्यूज जो यज्ञ जो अपने जैसे यज्ञ टाइप एक फंक्शन सा किया था अपनी जगह पर, और उन्होंने अपनी बेटी को नहीं बुलाया और ना ही अपने शिव जी को, सन इन लॉ को बुलाया। और दक्षा इंसल्टेड सती विद, दक्षा ने जो अपनी बेटी को बहुत ही हार्श और अब्यूजिव वर्ड यूज़ किए कि तुमने शिव से शादी करवाई, जो एक ऐसा है, मतलब जो भी उन्होंने अपनी लैंग्वेज में उनके लिए यूज़ किया, तो इस वो उसको नहीं बर्दाश्त कर पाई, तो जिसकी वजह से उन्होंने अपना जैसा था जो भी था, तो उस वही सी पेंटिंग को इन्होंने डिस्क्राइब किया हुआ है। तो उन्होंने नॉट एबल टू टेक मोर इंसल्ट, शी मॉल्टेड हर सेल्फ इन फ्रंट ऑफ एवरीबडी, दिस पेंटिंग डिपिक्टेड दैट डेड बॉडी ऑफ सती इन द आर्म ऑफ शिवा, हु इज शोन इन द सिटिंग पोजिशन विद अ होलो हेलो सॉरी हेलो एट द बैक ऑफ इज हेड, बिकॉज वी नो दैट शिवा इज representation as a god. The color scheme of this great work goes in monochromatic brown. Monochromatic means you like the one shade, dark and light of brown. Monochromatic means ek hi tarah ka shade ko bar bar use karna, lekin uska dark and light use karna. And the style of painting is quite unique. The technique is sophisticated with the simple subject matter. See, so this is Shiva and Sati painting, and next painting is Ras Leela and it is of Shitindranath Majumdar and time is 1926, watercolor in wash technique, National Gallery Modern Art, New Delhi. Almost ये जो हमारी paintings हैं National Gallery Modern Art में ही जा रही हैं। Again अभिनंदनाथ का जो student था, ये शितेंद्रनाथ मजूमदार अभिनंदनाथ का student था, West Bengal से था। अगर आप artist के बारे में पता है तो लिख दीजिए, नहीं मालूम तो just leave that, गलत नहीं लिखना, but अगर आपको कुछ थोड़ा बहुत पता है तो आप लिख दीजिए, right? Subject matter is the painting Ras Leela, as a title suggests that dance of Krishna with gopis, and this painting Krishna is shown standing in the center dancing along with the gopis. ये देखिए बीच में कृष्ण दिखाए गए हैं, और इसका ह्यूमन लाइफ वैल्यूज हो सकते हैं, सेल्फलेस लव है, डिवोशन है, एंड फेथ ऑफ सुप्रीम पावर टू फॉरगेट वन सेल्फ एंड बिकम वन ऑफ द विद द सुप्रीम। Then description है, in one of his famous painting Ras Leela, Majumdar depicts gopis dancing in the joyful state. Lord Krishna is shown standing in the middle and of the gopis, and Krishna become visible in very graceful manner. चाहे इसमें वो इतना नहीं, लेकिन फिर भी वो visible हो रहे हैं, and the dancing step of gopis and femininity in the movement of body, hands, graceful contraction of their eyebrows, capturing smile, delightful ambience. You'll just write that in your language. The gopis are shown in multicolored costumes, wearing different kinds of ornaments, and the hair of all gopis are stuck braid made of flowers. Right? And they are wearing anklet around their ankles, and they are wearing jewels in their hand, neck, and ears also. So you'll just write and describe that in your language. Again, the next painting is Radhika, and that is of Muhammad Abdul Rahman Chugtai, M.A.R. Chugtai, you can write that. And again, wash and tempera on paper, National Gallery of Modern Art, and subject matter is Radhika is a painting, attractive Indian girl who is shown as a delicate and flexible, and the girl is standing in profile portraits, and the delicacy in her clothes too. So the beauty, human life values, can the beauty, delicacy and grace are human values in this painting. And description is, the painting Radhika seems to be taken from legend and epics. The style of painting seems to be influenced by Mughal royalty. And this painting in profile portrays that Radhika as a delicate woman. She looks very attractive in light violet color ghagra and red color choli
with a yellow color dupatta worn in typical Indian style and each fold of drapery has been created in excellent success. देखिए जो folds हैं उसको भी उनका जो dark and light shade दिखाया गया artist ने बहुत ही अच्छे तरीके से दिखाया and she is wearing lots of ornaments with like necklace, bangles, pendant, rings. So these are some paintings and this one is the last one that is Meghdoot and it is of Ram Gopal Vijayvarma and medium is watercolor on in wash and tempera on paper and the collection is artist personal collection. So this painting is not preserved by like with any department. So this painting Meghdoot is based on a character play Meghdoot. So which was written by Kalidas and the painting is depicted with the pain and love of separation with the clearly visible on the face of male character. See, it seems like he is crying and human life value, emotion of love, emotion of loneliness, emotion of commitment and faithfulness. So this painting inspired by Kalidas play Meghdoot and in this a male figure is shown sitting on the rock and with the cloud around the very emotional mood. He's shown with tears in his eye as long for his beloved. He is wearing a yellow color dhoti and with a cloth draped on his left shoulder and upper part of his body is bare. He is holding a white flower in his hand and very delicately he is writing his feeling on a rogue. So again, just look the painting and describe that in your language. The background of painting is well composed with light, with dark blue sky, three birds flying, and hut is shown behind the cluster of trees. See, if you need, Ram Gopal Varma is very appropriately depicted the pain of love and separation, which was one of the favorite themes. Like अभी ऐसा रहता है कि कुछ बच्चे books के लिए पूछते रहते हैं कि आप कौन सी book में से हैं तो this is the SP History of Indian Art and if you have any book like you, if you have panoramic you can go for that also. हर एक में सब कुछ ठीक है same है but अगर आप question लिखते हैं तो please describe that these two or three things. See about the artist, subject matter, human life value, description. About the artist, अगर आपको देखो राम गोपाल विजय वर्गिया के बारे में बहुत ज़्यादा नहीं मालूम so you'll just describe his painting, this color, his color schemes, his skills, you can describe that in two or three lines. No need to write such huge paragraph for that, but just write his style, his like use of colors, and you can write that. So here I'm going to tell you about this way. Here I'm going to tell you about wash technique. A wash is a painting technique, also known as wetting technique, in which the color is diluted with water. पानी में जो color color को जो है पानी बहुत ज़्यादा पानी diluted पानी के साथ mix किया जाता है and applied on wet surface. Sheet को गीला करके उस पर लगाया जाता है उस color को. Direct color नहीं लगाया जाता, पहले color को भी पानी में mix किया जाता है and then applied on the wet surface such as paper or sheet. And the color are applied on the required area according to the drawing of. मान लो sky में है तो sky उस area पे ही लगाया जाता है. Then the sheet again dipped into the water. तब फिर उसके ऊपर दोबारा फिर पानी लगाया जाता है या कई बार कईयों का हर एक का प्रोसेस जो है टेक्निक अलग रहता है. And the colors are merged with flat brush. और उसको जो है उसको ब्रश के साथ फिर पानी और कलर को कहीं पे डार्क एंड लाइट इफेक्ट देकर जो है मर्ज किया जाता है. एंड दिस मेथड इज रिपीटेड ट्वाइस. और उसको सेकेंड टाइम फिर से सेम उस जगह पे हल्का सा कलर लगा के दोबारा किया जाता है एंड द रिजल्ट इज स्मूथ यूनिफॉर्म एरिया विद द एनी ब्रश स्ट्रोक्स एंड सेमी ट्रांसपेरेंट इन अपीयरेंस. जो ओपेक होता है वो हमारा थिक कलर लगने के बाद होता है और जो वॉश टेक्निक होती है उसमें हमें जो है ट्रांसपेरेंसी दिखाई देती है. सो डू दिस, विश यू गुड लक, थैंक यू. What is what was the subject matter of Bengal school? Bengal school के subject matter religious theme हो सकते हैं, historical theme, patriotic theme, literary theme, social life, birds and animal, landscape painting. So just if you get such kind of question, you must know what to write in that. Then come to next question. Describe the main features of Bengal school. The main features उसकी विशेषताएं क्या थी? Simple and clear था. Wash and tempera technique का use हुआ है. Color schemes जो हैं वो मिस्टिक एंड मेलो स्टाइल यूज हुआ है ज़्यादा बाय यूजिंग
ग्लूमी कलर्स विद डिफ्यूज लाइट बैकग्राउंड. देखो अब जर्नी एंड में भी जो है डिफ्यूज लाइट बैकग्राउंड यूज हुआ हुआ है, बहुत ज़्यादा ब्राइटनेस नहीं है. एंड इम्पैक्ट ऑफ मुगल एंड राजस्थानी एंड पहाड़ी स्कूल, बिकॉज देखो मुगल स्कूल का उसमें वो वाली कौन सी पेंटिंग है आपकी, राधिका में भी इन्होंने इफेक्ट दिखाया. फुल ऑफ इंडियन ट्रेडिशन इफेक्ट्स ऑफ अजंता, जो बंगाल स्कूल में अजंता पेंटिंग का काफ़ी इफेक्ट देखने को मिला है. एंड फर्स्ट आर्ट मूवमेंट ऑफ द कंट्री, आपको बताइए कि अभी इससे पहले कुछ ऐसा नहीं हुआ था, तो आर्ट मूवमेंट जो थी पहले थी. अप्रिशिएट एनी पेंटिंग ऑफ द बंगाल स्कूल इंक्लूडेड इन योर स्टडी, इन योर कोर्स ऑफ स्टडी ड्यूली बेस्ड ऑन इट्स नेम, पेंटर, मीडियम, कोई भी आप इसमें तो कोई भी कर सकते हैं. या फिर इसमें आपको डिस्क्राइब द करेक्टरिस्टिक ऑफ शिवा एंड सती, शिवा एंड सती भी आपको मालूम है कि कौन सी थी, अभी मैंने आपको बताया था. आर्टिस्ट ऑफ बंगाल स्कूल एंड देयर पेंटिंग रिफ्लेक्ट द इमोशन ऑफ पेन, एगोनी, सफरिंग, हेल्पलेस एंड सोरो, विच इज रिप्रेजेंटेटिव इन वेरी आर्टिस्टिक मैनर थ्रू द यूज ऑफ न्यू कलरिंग टेक्निक. आइडेंटिफाई एंड डिस्क्राइब द पेंटिंग नेम ऑफ आर्टिस्टिक आर्टिस्ट मेथड एंड टेक्निक एंड कॉम्पोजिशनल अरेंजमेंट आर्टवर्क इंक्लूड इन योर कोर्स ऑफ बंगाल स्कूल. सी अब इस पेंटिंग, अगर आपके पास ये क्वेश्चन आ जाता है, इसमें कोई नेम नहीं दिया हुआ, बट इमोशंस ऑफ पेन, एगोनी, सफरिंग, हेल्पलेसनेस, सोरो, ये सारे हमें जो है शिव एंड सती पेंटिंग में मिलते हैं, है ना. सो यू हैव टू डिस्क्राइब दैट पेंटिंग. शिव एंड सती नंदलाल बोस की जो पेंटिंग है आपको उसको डिस्क्राइब करना है. कई बार पेंटिंग का नाम नहीं दिया होता तो आपको उसको जब आप पेंटिंग को पढ़ेंगे तो आपको सब पता चलेगा. अप्रिशिएट एनी फॉलोइंग एनी, तो उनमें तो एनी में कोई ऐसा इन्होंने खास नहीं दिया, आप कोई भी पेंटिंग कर सकते हैं. सी विच वन ऑफ डू यू लाइक और डिसलाइक, लाइक और डिसलाइक, आपने अगर आपको लाइक करते हैं तो वाई यू लाइक दैट पेंटिंग, इफ यू डिसलाइक, डिसलाइक कोशिश करें कि ना ही लिखें, तो आप लाइक ही लिखेंगे अगर. और अप्रोप्रिएट रीज़न देना होगा तो आप आर्टिस्ट का वे ऑफ लाइक चूजिंग कलर, आप उसको जो भी उसने अपना जो उसके ड्राइंग के इमोशंस हैं उसने सब डाले हैं. क्लास कैमल आ गया तो आपको पता चल जाएगा जर्नीज एंड है. आर्टिस्ट फ्रॉम बंगाल स्कूल, इमोशन ऑफ पेन, एगनी, सफरिंग, हेल्पलेसनेस, सोरो, रिप्रेजेंटेटिव अ वेरी आर्टिस्टिक मैनर, ये भी आप, हाँ राइट. ये देखो ये क्वेश्चन में भी आपका आप जर्नीज एंड भी लिख सकते हैं और नेक्स्ट है आपका शिव एंड सती भी लिख सकते हैं. दोनों में ही ये वाले इमोशंस भी हैं, टेक्निक्स भी न्यू हैं, तो आप यू कैन राइट दैट पेंटिंग्स इन दिस. सी अभी ये भी है, द क्रिएशन ऑफ मिस्टिक एंड मेलो स्टाइल बाय यूजिंग ग्लूमी कलर विद डिफ्यूज लाइट बैकग्राउंड एंड एब्सेंस ऑफ एनी डार्क लाइन और टोन विद प्रोवाइड द एक्सपीरियंस ऑफ एस्ट्रल वर्ल्ड. आप इसमें भी जर्नीज एंड लिख सकते हैं. एंड द डेलिनेशन ऑफ एटिनन ह्यूमन फिगर विद एक्स्ट्रा एलोंगेटेड लिम्स एंड टैपरिंग फिगर्स, देखो विद रिफ्लेक्ट ऑफ इन्फ्लुएंस ऑफ राजस्थानी पहाड़ी इन दिस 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 एंड हेंस एम्फसिस ऑन यूरोपियन रियलिज्म इज टर्मिनेटेड. ये देखो मुगल का हमारे जो इंप्रेशन था वो हमें मालूम है कि राधिका में उस पेंटिंग में देखने को मिलता है, तो आप इसमें राधिका को डिस्क्राइब कर सकते हैं. क्वेश्चंस आपके पास बिना पेंटिंग के नेम के भी आ सकते हैं, यू मस्ट नो अबाउट दैट, क्योंकि पेंटिंग कौन सी के क्या फीचर्स हैं आपको सब पता होना चाहिए. अब देखो बंगाल स्कूल अगर जो आपके पास क्वेश्चन बड़ा आने की उम्मीद है ऐसा क्वेश्चन आ सकता है. राइट एन एसे ऑन बंगाल स्कूल ऑफ आर्ट बेस्ड ऑन द फॉलोइंग पैरामीटर्स. ओरिजिन एंड डेवलपमेंट में आप सारा लिखेंगे कि कैसे ओरिजिन एंड डेवलपमेंट हुआ, जो हमने क्वेश्चन पहले किया हुआ है. आई विल पुट दैट इन डिस्क्रिप्शन लिंक ऑल्सो. एंड आर्टिस्टिक फीचर्स, फीचर्स क्या हैं आप उसके, कि द यूज ऑफ सॉफ्ट वॉश, वाटर कलर इन वॉश एंड टेम्परा टेक्निक्स, एंड यू कैन जस्ट राइट लाइक द क्रिएशन ऑफ मिस्टिक एंड मेलो स्टाइल बाय यूजिंग ग्लूमी कलर विद डिफ्यूज लाइट बैकग्राउंड एंड एब्सेंस ऑफ एनी डार्क लाइन. सो यू कैन जस्ट राइट दैट. एंड ओरिजिन एंड डेवलपमेंट में आप ये लिख सकते हैं कि जो ई बी हेवल एंड अभिनंदनाथ टैगोर दोनों ने मिलकर जो स्टार्ट किया था, उन्होंने ओरिएंटल आर्ट, इंडियन ओरिएंटल आर्ट की स्थापना की थी सोसाइटी की, उसमें इतने आर्टिस्ट थे, तो यू जस्ट डिस्क्राइब दैट. द यूज ऑफ इंडियन थीम्स और टू प्रमोट इंडियन रियलिज्म इन आर्ट, अब इस पॉइंट को भी करना है. द यूज ऑफ इंडियन थीम्स, नाउ यू नीड टू डिस्क्राइब द थीम्स. रिलीजियस थीम्स थे, हिस्टोरिकल थीम्स थे, पेट्रियाटिक थे, सोशल लाइफ था, लिटरेरी थीम्स था, लैंडस्केप्स थे, बर्ड्स एंड एनिमल्स थे, तो यू जस्ट राइट दैट, बिकॉज बर्ड्स एंड एनिमल आप उस पेंटिंग में देख सकते हो. जर्नीज एंड में भी आपको एनिमल दिखता है और आप इसको डिस्क्राइब कर सकते हैं.
एंड नेम योर फेवरेट आर्टिस्ट, डिस्क्राइब हिज आर्ट वर्क. कोई भी एक आर्टिस्ट का नाम लिख दीजिए. नंदलाल बोस का लिखेंगे, शिवन सती को कर देंगे आप डिस्क्राइब. अब नरेंद्रनाथ टैगोर को लिखेंगे तो आप जर्नीज एंड क्लोजो, आपको जिसको आप अच्छी तरह डिस्क्राइब कर सकते हैं डिस्क्राइब दैट. एंड नेक्स्ट हम मॉडर्न ट्रेंड्स इन इंडियन आर्ट का चैप्टर करेंगे. थैंक यू.